नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रामदेव लमोरिया हमारे चैनल पारस होम्योपैथी जोधपुर में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का हमारा विषय रहेगा ड्राई कफ या सूखी खांसी। सूखी खांसी में भी ऐसी खांसी जिसके आप काफ़ी तरीके के ट्रीटमेंट आजमा चुके होते हैं, घरेलू ट्रीटमेंट या डॉक्टरों से ट्रीटमेंट लेने के बाद भी उस खांसी में अगर आराम नहीं मिलता है तो उससे रिलेटेड मैं आपको एक होम्योपैथिक फॉर्मूला बताऊँगा जिससे कैसी भी पुरानी खांसी से आप निजात पा सकते हैं। दोस्तों, खांसी से बताने से पहले मैं ड्राई कफ के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि ड्राई कफ क्यों आती है। दोस्तों, सबसे बड़ा रीज़न रहता है अपनी जो बॉडी होती है, डिफेंस मैकेनिज्म के तहत कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स अपनी श्वास नली के कांटेक्ट में आता है तो बॉडी उसको बाहर निकालने की कोशिश करती है। उसी डिफेंस मैकेनिज्म के तहत एक रिफ्लेक्स डेवलप होता है, उसको बोला जाता है खांसी। और खांसी के अंदर अगर आपका किसी तरीके का म्यूकस क्रिएट नहीं होता है तो उसको बोला जाता है ड्राई कफ। अब बात करते हैं कि किन किन कारणों की वजह से ड्राई कफ हो सकती है। अब कारण जानना इसलिए आवश्यक रहता है कि कारण के अकॉर्डिंग ही आपका ट्रीटमेंट किया जाता है, उसी के अकॉर्डिंग आपको मेडिसिन सजेस्ट की जाती है जिससे आपकी ड्राई कफ को ठीक किया जा सके। दोस्तों, सबसे जो बड़ा मेन रीज़न आता है वायरल इन्फेक्शंस। किसी भी तरीके के वायरल इन्फेक्शन जो आपके जुकाम से रिलेटेड हो या आपके गले के वायरल इन्फेक्शन हो, उसके अंदर आपको ड्राई कफ हो सकता है। यानी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के अंदर आपको ड्राई कफ हो सकती है। सेकंड बड़ा कारण आता है अगर दोस्तों मरीज को अस्थमा की प्रॉब्लम है तो वो बार बार ड्राई कफ उसको हो सकता है। थर्ड जो रीजन के अंदर आता है दोस्तों जीआरडी। जीआरडी का मतलब है गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लेक्स डिजीज, यानी कि आपके खाना किसी भी कारण की वजह से रिफ्लेक्स होकर आपका गले तक आता है, वो गले के इरिटेशन पैदा करने की वजह से आपको ड्राई कफ रह सकता है। दोस्तों, इसके साथ में जो काफ़ी सारे जो कारण होते हैं वो एनवायरमेंटल फैक्टर होते हैं, जैसे पोल्यूटेंट्स हैं, फ्यूम्स हैं, बहुत सारे केमिकल्स हैं, कुछ सारे एलर्जेंस हैं या सीजनल्स जो एलर्जिक जो कफ होती है वो भी ड्राई कफ के अंदर आपको काउंट कर सकते हैं। उसको ड्राई कफ के साथ में एलर्जिक कफ के लिए भी हमारा अलग से वीडियो आ चुका है। जिन लोगों को पर्टिकुलर चीज़ से एलर्जी की वजह से खांसी है वो आप हमारे डस्ट एलर्जी या एलर्जिक कफ का वीडियो भी देख सकते हैं। दोस्तों, काफ़ी सारे पोल्यूटेंट्स या काफ़ी सारे एलर्जेंस पैदा कर सकते हैं ड्राई कफ। इसके साथ साथ में कुछ जो मेडिसिन होती है ऐसी इनहिबिटर जिसको हाइपरटेंशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, वो भी कई बार ड्राई कफ पैदा कर देती है। दोस्तों, इसके साथ में न्यूमोनिया की जिन लोगों को प्रॉब्लम होती है या लंग्स कोलेप्स हो जाते हैं या लंग्स के अंदर प्रॉब्लम या कैंसर अगर किसी को लंग्स को है तो भी उनके अंदर तेज़ सूखी खांसी डेवलप हो सकती है। दोस्तों, कई बार ऐसे केस होते हैं जिनके अंदर हार्ट फेल्योर के दौरान भी सूखी खांसी आना स्टार्ट हो जाती है। इसके साथ में काफ़ी सारे रीजन्स होते हैं जो साइकोलॉजिकल रीजन भी हो जाता है, कई बार दिमाग के अंदर ऐसा बैठ जाता है सूखी खांसी स्टार्ट हो जाती है। ऐसे मोटे मोटे कारण होते हैं ड्राई कफ के। अब बात करते हैं कि होम्योपैथिक मेडिसिन, यानी होम्योपैथिक मेडिसिन लेने से पहले आप काफ़ी तरीके इस्तेमाल कर लेते हैं, काफ़ी तरीके घरेलू नुस्खे इस्तेमाल कर लेते हैं, काफ़ी तरीके की मेडिसिन एंटीवायरल एंटीबायोटिक्स लेने के बावजूद भी आपको अगर खांसी में आराम नहीं मिलता है तो दोस्तों मैं 5 मेडिसिन का आपको एक कॉम्बिनेशन बता रहा हूँ मेरे प्रैक्टिकल अनुभव के तहत। वो आप उनको अगर सही तरीके से लें तो आपकी पुरानी से पुरानी सूखी खांसी में भी निजात आपको उससे पा सकते हैं। दोस्तों, सबसे जो मेन लीडिंग मेडिसिन आती है बेलेडोना 3x। सेकेंड जो मेडिसिन आती है दोस्तों वो है रूमेक्स क्राइस्पस, उसकी भी 3x पावर। थर्ड जो मेडिसिन है दोस्तों वो है आपकी स्पोंजिया टोस्टा 3x पावर के अंदर। फोर्थ जो मेडिसिन आती है हायोसाइमस नाइगर, इसकी 6 पावर के अंदर मेडिसिन लेनी चाहिए। जो 5वें नंबर की मेडिसिन है दोस्तों ड्रोसेरा रोटंडीफोलिया मदर टिंचर। ये 5 जो मेडिसिन है, ऊपर की जो 4 मेडिसिन है उनकी 15-15 ml और ड्रोसेरा रोटंडीफोलिया की 5 ml आप एक साथ में मिला के इसका एक सॉल्यूशन तैयार कर सकते हैं। उसमें से एडल्ट डोज के तहत आप 15-15 बूंद आधे कप गुनगुने पानी में दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इस सॉल्यूशन को इस्तेमाल करने से आपकी जो खांसी है तुरंत राहत उसमें मिलने लग जाता है और अकॉर्डिंग टू कोज या आपकी जो भी कितने लंबे समय से अगर खांसी है उसके अकॉर्डिंग आप उसको लंबे समय तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे पुरानी खांसी से आप निजात पा सकते हैं। दोस्तों, किसी तरह की क्यूरी या कोई कमेंट्स हो आप हमारी की वीडियो कमेंट्स बॉक्स में जाके या व्हाट्सएप मैसेज के थ्रू भी हमारे से पूछ सकते हैं। दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ। जियो जिंदगी के रंग होम्योपैथी के संग। धन्यवाद दोस्तों।